अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद खलीलुज़्ज़मा आप तमाम का सेंट्रल न्यूज़ ऑफ इंडिया में खैर मकदम करता हूँ। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन अवीसी ने आज हल्क़े मलकपेट के मुख्तलिफ इलाकों का पैदल दौरा किया और उन्होंने आवाम से अपील की कि 7 दिसंबर को वो वोट की रायदही करें। इस मौके पर सैयद अलीम सीनियर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के लीडर और उनके साथ दीगर मजलिसी लीडर भी मौजूद थे। नाजरीन, अगर आपने CNI न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी आपसे अदबन गुजारिश है कि आप CNI न्यूज़ को सब्सक्राइब कर ले। आपका सब्सक्रिप्शन हमारी हिम्मत अफजाई